हेलो बच्चों, आपका वेलकम है ब्राइट फ्यूचर फॉर किड्स में। आज हम सीखने वाले हैं ए वोवल्स वर्ड्स। ए में कैसी आवाज़ आती है बेटा? ए वर्ड्स में आर ए टी रैट, सी ए टी cat, D A T bat, M A T mat, H A T hat। आगे C A P cap, cap, M A P map, T A P tap, N A P nap, G A P gap, D A D dad, S A D sad, L A D lad, H A D head, M A D mad, B A G bag, bag, L A G leg, T A G tag, R A G rag, F A G fag, M A N man, man, C A N can, R A N rain, F A N fan, V A N van। आई होप बच्चों आपको ए वर्ड के वोवल्स अच्छे से समझ में आए होंगे। ए में काय की आवाज़ निकलती है ए। तो आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक कीजिए एंड चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए बाय।